You're a superhero. Hey guys, इस वीडियो में आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे i7S TWS वायरलेस हेडफोन के बारे में। सॉरी, ईयरफोन हेडफोन कह सकते हो, जो कि आपको अमेजोन एंड फ्लिपकार्ट में मिल जाता है। जो कि इसका प्राइस है 300 रुपीज़, ओनली 300 रुपीज़ मुझे मिला है अमेजोन पे। इसका जो प्राइस है फ्लक्चुएट करता रहता है, कभी ऊपर जाता है कभी नीचे जाता है। इसका प्राइस कभी 300 कभी 360 चला जाता है। सो आपके हिसाब से डिपेंड करता है। और फ्लिपकार्ट में थोड़ा सा महंगा मिलता है, तो मैंने अमेजोन से परचेस किया था। सो ये मेरे पास आ चुका है। ये देख रहे हैं, इसका कुछ बॉक्स इस तरह का है, सब कुछ एप्पल से कॉपी है। थोड़ा सा बॉक्स थोड़ा सा बड़ा है एंड नीचे आप कंपेटेबल विथ एप्पल, एंड्रॉयड एंड iOS पीसी पे कनेक्ट कर सकते हो। और यहाँ देख सकते हो कॉल, कनेक्ट, म्यूजिक एंड वॉइस रिकॉर्ड एंड आपको ब्लूटूथ ऑप्शन मिल जाता है। सो आप देख सकते हो इसका केस क्वालिटी मतलब नॉर्मल बेसिक केस है। उसके बाद आपको एक पैकेज में रैप करके मिल जाता है पॉलीथीन पैकेज पर। उसके बाद आपको एक केस मिलता है जो कि बेसिक केस है। उसके साथ आपको एक डॉक्यूमेंटेशन एंड आपको एक पावर केबल मिल जाता है, डॉटे केबल, जो कि आप चार्ज कर सकते हो अपने मोबाइल को। माइक्रो USB टू माइक्रो USB मिल जाता है आपको। तो यहाँ पर माइक्रो USB आपको मिल जाता है पोर्ट। सो इसको आप पीछे चार्जिंग पोर्ट पर लगा सकते हो। ये आपको मिलता है। इसके साथ आपको पीछे एक बॉक्स पैकेजिंग और ये आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन इंग्लिश और चाइनीज़ पर है। सो चाइनीज़ तो मुझे पता नहीं, इंग्लिश मैंने कुछ पढ़ लिया, बाकी सब आप वीडियो को रोक कर पढ़ लेना जब मैं दिखा लूँगा आप लोगों को। तो इसका लेंथ बहुत ही छोटा है, मतलब इतनी छोटा कौन देता है, थोड़ा सा बड़ा दे देते करो। मतलब कहाँ पे इसको, मतलब कहाँ पे टांगेंगे इस चीज़ को। और ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन जो कि इसका कुछ इंफॉर्मेशन गाइड है। सो थोड़ा सा पढ़ लेना आपको अगर नहीं समझ में आया तो। सो इस पर थोड़ा सा डिफरेंट है, आपको मैं दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दिखा हुआ है। ओवरऑल अब हेडफोन डुअल स्क्रीन तो मुझे मिला ही नहीं कहाँ पर, सॉरी डस्ट स्क्रीन है। और इसका जो वाइट कलर मैंने ऑर्डर किया एंड वो 5.0 HDR की XYZ कुछ भी लिखा हुआ और पीछे चाइनीज़ पे लिखा है। चाइनीज़ तो मुझे समझ में नहीं है, आपको अगर आता है तो वीडियो को पॉज करके देख लेना। सो अब इसको स्किप कर देते हैं। ये जो फंक्शन सब कुछ लिखा है उस साइड पर, आपको अगर नहीं समझ में आता तो पढ़ लेना। मैंने कुछ समझ लिया, उसके बाद मैंने डायरेक्टली अनबॉक्स कर चुका हूँ। ये रहा। सो ये आपको वाइट कलर में मिल जाता है। इसका जो कलर वाइट कलर अच्छा है, इतना ज़्यादा ख़राब नहीं कह सकता हूँ। और मेरे से डब्बा आएगा, लेकिन डब्बा नहीं, डब्बे के साथ 2 हेडफोन भी आया है। और नीचे आपको ये चार्जर में पोर्ट मिल जाता है। इसके साथ आपको एक बटन मिलता है, जो कि आपको जब आपको ये ग्रीन लाइट शो करेगा तब मतलब समझ लेना आपका जो चार्ज है। अगर नहीं कर रहा है तो मतलब चार्ज खत्म हो चुका है। तो पहले चार्ज था, उसके बाद मैंने ओपन किया एंड ये देख सकते हो, ये कुछ अभी के लिए कुछ शो नहीं कर रहा, नहीं तो शो करता। आप देख सकते हो ये फिर से ब्लू लाइट, मैंने ग्रीन बोला था, सो ब्लू लाइट। और इसका जो टाइट है, थोड़ा सा टाइट प्लास्टिक का है, थोड़ा सा हार्ड प्लास्टिक है। और प्लास्टिक का क्वालिटी बहुत ही मिनिमल सा है, ज़्यादा कुछ है नहीं। और 50 ग्राम का है। सो मैंने वेट कर लिया था 50 ग्राम, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। और ये देख सकते हो कुछ इस तरह का मिल जाता है, 2 आपको मिल जाता है ईयरबड्स। सो आपको देख सकते हो इसी तरह का दोनों का दो साइड में एक बटन मिल जाता है, जिससे आप गाना मतलब आगे पीछे कर सकते हो, गाने को पॉज कर सकते हो एंड रिफाइन पर एंड आगे बिफोर गाना बजा सकते हो। और ये आपको मिल जाता है, एक में आप मिलेगा आपको क्या है, एक में आपको मिल जाता है माइक मिल जाता है, दूसरे पे नहीं मिलता, सिर्फ एक पर ही मिलता है। सो कौन सा बड़ा है मुझे तो नहीं पता, मतलब मैंने फाइन करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा लिया। मतलब ये कभी कभी नीचे आपको 2 चार्जिंग सॉकेट मिल जाती है, इससे आपको चार्ज होगा। सो ये जो आपको दिख रहा है पॉइंट है, मैं फोकस में कर रहा हूँ, आप कैमरा को आप देख सकते हो। सो ये आपको इसके अंदर चार्जिंग, पीछे से चार्जिंग, और ये केस हम साइड में कर देते हैं। अब केस को दिखाते हैं। मतलब केस पे बहुत ज़्यादा डस्ट आ जाता है, आपको थोड़ा सा क्लीन रखना पड़ेगा, विदाउट तो डस्ट पे बहुत ज़्यादा गंदे हो जाएंगे। और वाइट कलर है, बहुत ज़्यादा डस्ट लग जाएंगे और थोड़ा सा स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। मतलब प्लास्टिक के स्क्रैच नहीं तो क्या कर, मतलब सोना का चमके का थोड़े ना, मतलब स्क्रैच मिल जाते कहीं कहीं लिटिल बट वो भी थोड़ा सा मैनेजेबल है, ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है। ज़्यादा आप कवर तो इसके ऊपर चढ़ाओगे नहीं, मतलब 300 रुपये का लेकर मतलब 150 रुपये का कवर चढ़ाओगे। सो ये तो बहुत ज़्यादा क्या कह सकते हो, पैसा वेस्ट कह सकते हो। और इसके जो साउंड क्वालिटी बताता हूँ, साउंड क्वालिटी इतना ज़्यादा अच्छा तो है नहीं। आप अगर 40 से ऊपर वॉल्यूम लगाओगे तो भाई आपका जो वॉल्यूम है बहुत ज़्यादा ख़राब आपको आवाज़ आएगा। 40 से नीचे सुनोगे तो ठीक है भाई, 40 बहुत ज़्यादा इनफ साउंड इस पर। एंड 40 से ऊपर तो भाई ना, बहुत ज़्यादा ख़राब कम साउंड आता है। एंड इसके गेमिंग के बाद क्या भाई, गेमिंग में आपको 1 मिलीसेकंड का लेट मिले थे, लेटेंसी 1 मिलीसेकंड आपको लेट में चलेगा। सो समझ लेना आपको मतलब क्या होगा, जब बंदे को गोली मारेगा उसके बाद, जब बंदे को गोली को हेड लगेगा तब के बाद आपको साउंड आएगा भाई हाँ बंदे ने मारा है, नहीं तो आपको किसी ने बंदे ने मार दिया उसके बाद आपको साउंड आएगा। सो गेमिंग के लिए तो मैं कभी रिकॉर्ड नहीं करूँगा। अब इसमें मैं ऑल कर रहा था, मतलब बात कर रहा था इतने दूर पर, मोबाइल यहाँ पर एंड ये रहा, कुछ भी यहाँ पेड़ पे कुछ नहीं है, डायरेक्ट हवा चीज़ से, मतलब कुछ भी नहीं है। जस्ट यहाँ पर भी आपको ऑडियो रिकॉर्ड ही नहीं हो रहा था, रिकॉर्ड तो हो रहा था, बहुत ही लो हो रहा था। इसको अगर मैं नॉइज़ बहुत आ जाता है, देख रहा था नॉइज़ कैंसलेशन है कि नहीं, कुछ भी नहीं है। जस्ट ये थोड़ा सा मतलब आप अगर आपके पॉकेट में तभी आपका ठीक ठाक मतलब आवाज़ आएगा, अदरवाइज़ नो चांस भाई। इससे आपका कोई भी एक्सपेक्टेशन मत रखना जो इसका बहुत अच्छा आपको मिलेगा। साउंड तो नहीं मिला, साउंड इसमें कुछ नहीं मिलता, साउंड के लिए तो बहुत ज़्यादा ख़राब है इसको मैं कहूँगा। और कान पे कंफर्टेबल एकदम नहीं है, मतलब अगर 1 मिनट भी पहन के बैठोगे ना तो आपको लगेगा बट
ये क्या मेरे कान पे बहुत ज़्यादा दर्द करने लगे और पहले मतलब ये जो फिट नहीं है मैं कह सकता हूँ कानों के लिए। इसका साइज़ है देख सकते हो, साइज़ तो ठीक है, साइज़ बड़ा है ठीक है, हम इसको मैनेज कर लें। बट इसका जो कंफर्टेबल एयर के साथ तो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगता है कभी कभी यूज़ करते हो। और इसका पावर बैकअप मिल जाता है 1 से 1.5 घंटा मिल जाता है, मुझे 1.5 घंटा मिल चुका। और चार्जिंग टाइम 3 आवर्स एयरपोर्ट के साथ जो डब्बा मिलता है उसके साथ करोगे तो 2 बार चार्ज कर देता है। सो ठीक ठाक कह सकता हूँ। 200-300 रुपये में से किसी का बच्चे का जान तो नहीं लगो। सो ओवरऑल प्राइस की बात करें ठीक ठाक है, आप इस प्राइस में आप इसको ले सकते हो। आपको अगर थोड़ा सा एप्पल वाली लुक चाहिए तो ले सकते हो, बहुत ही अच्छा। लिंक नीचे चेकआउट कर सकते हो। तो मिलते हैं कभी नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक